ਮੈਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਲਿੰਕ ਭੇਜਿਆ ਸੀਗਾ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਇੱਕ ਆਮ ਵਾਲੀ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਦਾ ਨੰਬਰ ਸੀਗਾ, ਇਹਦਾ ਲਿੰਕ ਸੀਗਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਵੋਟਰ ਹੈਲਪਲਾਈਨ ਪਹਿਲੇ ਹੁੰਦੀ ਸੀਗੀ ਈ ਟਿਕ ਦੇ ਨਾਮ ਤੋਂ ਅਜੇ, ਬਟ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਮ ਚੇਂਜ ਕੀਤਾ, ਵੋਟਰ ਹੈਲਪਲਾਈਨ ਕਰ ਲਿਆ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਦਾ ਸਰਫੇਸ ਆ ਰਿਹਾ, ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਈ ਡੀ ਬਣਾਉਣੀ ਪਏਗੀ, ਤੁਹਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਮੋਬਾਈਲ ਨੰਬਰ ਦੀ ਇੱਕ ਆਈ ਡੀ ਬਣੇਗੀ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਕਿਸੇ ਵੀ ਆਈ ਡੀ ਨੂੰ ਰਜਿਸਟਰੇਸ਼ਨ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਸਿੰਪਲ ਹੈ, ਹਾਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੋਊਗਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਆਪਣਾ ਮੋਬਾਈਲ ਨੰਬਰ ਫੀਲ ਕਰਨਾ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਕੈਪਚਾ ਕੋਡ ਹੁੰਦਾ ਜਿੱਦਾਂ ਉਹ ਲਿਖਿਆ ਹੋਊਗਾ ਉਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਵਰਡਿੰਗ ਤੋਂ ਟਾਈਪ ਕਰ ਦੋਗੇ ਤਾਂ ਨੀਚੇ ਉਹਦੇ ਓ ਟੀ ਪੀ ਆਏਗਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ, ਠੀਕ ਹੈ। ਓ ਟੀ ਪੀ ਉਹਦੇ ਫਿਲ ਕਰੋਗੇ, ਨੀਚੇ ਵਾਲਾ ਆਪਸ਼ਨ ਚੱਲੇਗਾ, ਉੱਥੇ ਪੁੱਛੇਗਾ ਉਹ ਕਿ ਯੂ ਹੈਵ ਏ ਈ ਪਿਕ ਨੰਬਰ, ਮਤਲਬ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਵੋਟਰ ਕਾਰਡ ਹੈਗਾ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਅਗਰ ਹੈਗਾ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਈ ਪਿਕ ਨੰਬਰ ਉੱਥੇ ਫੀਡ ਕਰ ਦੋਗੇ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪਣੀ ਈਮੇਲ ਆਈ ਡੀ ਪੁੱਛੇਗਾ ਤੁਹਾਡੀ, ਠੀਕ ਹੈ। ਈਮੇਲ ਆਈ ਡੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਤੁਹਾਡਾ ਪਾਸਵਰਡ ਪੁੱਛੇਗਾ ਕੀ ਰੱਖਣਾ, ਦੋ ਵਾਰ ਫਿਲ ਕਰਨਾ ਪਏਗਾ, ਉਸ ਵਾਰ ਓਕੇ ਕਰੋਗੇ ਤੁਹਾਡੀ ਆਈ ਡੀ ਬਣ ਜਾਏਗੀ, ਸਿੰਪਲ। ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਆਪਾਂ ਵੋਟਰ ਕਾਰਡ ਦੀ, ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਇੰਟਰਫੇਸ ਆ ਰਿਹਾ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਸਭ ਤੋਂ ਆਪਸ਼ਨ ਪਹਿਲਾਂ ਹੈਗਾ ਵੋਟਰ ਰਜਿਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਦਾ, ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਆਏਗਾ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਏਗਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਲੈਂਗੁਏਜ, ਤੁਸੀਂ ਅਗਰ ਆਪਣੀ ਚੇਂਜ ਕਰਨੀ ਹੈ ਹਿੰਦੀ ਪੰਜਾਬੀ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਕੋਈ ਵੀ ਕਰਨੀ ਹੈ ਇੱਥੋਂ ਕਰ ਲਓਗੇ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਨਿਊ ਵੋਟਰ ਰਜਿਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਕਲਿੱਕ ਕਰੋਗੇ ਤਾਂ ਦੁਬਾਰਾ ਆਪਸ਼ਨ ਆਏਗਾ ਵੋਟਰ ਰਜਿਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਰੈਜੀਡੈਂਸ ਇਨ ਇੰਡੀਆ। ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਪਰਸਨ ਵਾਸਤੇ ਵੋਟ ਬਣਾਉਣੀ ਹੈ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਉੱਪਰ ਵਾਲੇ ਦੇ ਕਰਾਂਗੇ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਫੋਰਨ ਪਰਸਨ ਕੋਈ ਬਾਹਰ ਬੈਠਾ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਬਣਾਉਣੀ ਹੈ ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਕਰਾਂਗੇ। ਫਿਲਹਾਲ ਆਪਾਂ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਆਏਗਾ, ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਮਾਈ ਨੇਮ ਇਜ਼ ਵੋਟਰ ਮਿੱਤਰ, ਠੀਕ ਹੈ। ਆਪਾਂ ਇਹਨੂੰ ਸਿਰਫ ਲੈਸ ਸਟਾਰਟ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆ ਗਿਆ, ਉਹ ਪੁੱਛ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਆਈ ਐਮ ਦੀ ਅਪਲਾਈਂਗ ਫੋਰ ਦੀ ਫਸਟ ਟਾਈਮ, ਮੈਂ ਨਵੀਂ ਆਈ ਡੀ ਬਣਾਉਣੀ ਹੈ ਤੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਫਸਟ ਆਈ ਡੀ ਦੇ। ਅਗਰ ਤੁਹਾਡਾ ਵੋਟਰ ਕਾਰਡ ਬਣਿਆ ਹੈ ਬਟ ਉਹਦੇ ਉੱਪਰ ਨਾਮ ਜਾਂ ਐਡਰੈਸ ਗਲਤ ਹੈ ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਨੀਚੇ ਵਾਲੀ ਆਈ ਡੀ ਨੂੰ ਸਿਲੈਕਟ ਕਰਾਂਗੇ, ਠੀਕ ਹੈ। ਫਿਲਹਾਲ ਆਪਾਂ ਨਵੀਂ ਬਣਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਆਪਾਂ ਨੈਕਸਟ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਨੈਕਸਟ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਯੈਸ ਆਈ ਐਮ ਦੀ ਸਿਟੀਜ਼ਨ ਆਫ ਇੰਡੀਆ, ਆਪਾਂ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਨੀਚੇ ਕਲਿੱਕ ਕੀਤਾ। ਇੱਥੇ ਆ ਗਿਆ ਸਟੇਟ, ਉਹਨੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਟੇਟ ਪੁੱਛੀ ਤੁਹਾਡੀ, ਸਟੇਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਗਿਆ ਤੁਹਾਡਾ ਪੰਜਾਬ, ਇੱਥੋਂ ਦੀ ਪੰਜਾਬ ਸਿਲੈਕਟ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਡੇਟ ਆਫ ਬਰਥ, ਡੇਟ ਆਫ ਬਰਥ ਲਾਈਕ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਆਈ ਡੀ ਪੁੱਛ ਰਿਹਾ, ਤੁਹਾਡੀ ਡੇਟ ਆਫ ਬਰਥ ਕੀ ਹੈ? 7 ਦਸੰਬਰ। ਸਾਲ ਕਿਹੜਾ? 2003। ਠੀਕ ਹੈ। ਦਸੰਬਰ, ਓਕੇ 7 ਦਸੰਬਰ। ਇਹਦੇ ਡਿਟੇਲ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਭਰਿਓ, ਬਸ ਸੰਡੇ ਹੈ ਨਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਡੇਟ ਆਫ ਬਰਥ ਦਾ ਡਾਕੂਮੈਂਟ ਪੁੱਛਿਆ ਉਹਨੇ, ਡੇਟ ਆਫ ਬਰਥ ਦਾ ਡਾਕੂਮੈਂਟ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੋਂ ਦੀ ਡਿਟੇਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇ ਰਿਹਾ, ਆਧਾਰ ਕਾਰਡ, ਠੀਕ ਹੈ, ਬਰਥ ਸਰਟੀਫਿਕੇਟ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਅਗਰ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਹੈਗਾ, ਪੈਨ ਕਾਰਡ, ਡਰਾਈਵਿੰਗ ਲਾਇਸੈਂਸ, ਇੰਡੀਅਨ ਪਾਸਪੋਰਟ, ਠੀਕ ਹੈ। ਹੁਣ ਮੰਨ ਲਓ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਆਧਾਰ ਕਾਰਡ ਤਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਕੋਲ ਹੈਗਾ, ਆਧਾਰ ਕਾਰਡ ਲਗਾ ਸਕਦੇ ਨਾ ਆਪਾਂ, ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਲਗਾ ਦਾਂਗੇ। ਹੁਣ ਆਪਸ਼ਨ ਉਹਨੇ ਦੋ ਦੇਣੇ ਆ, ਕਨਫਿਊਜ਼ਨ ਇੱਥੇ ਹੁੰਦੀ ਆ ਹਮੇਸ਼ਾ ਕਿ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਾਂ, ਅਪਲੋਡ ਕੀ ਕਰਾਂ ਜਾਂ ਕਿੱਦਾਂ ਕਰਾਂ। ਇੱਕ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਡਿਜੀਲੋਕਰ, ਡਿਜੀਲੋਕਰ ਦੇ ਬਾਰੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਵਾਂ ਮੈਂ, ਇਹ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਆਫ ਇੰਡੀਆ ਨੇ ਅਪਲੋਡ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਡਿਜੀਲੋਕਰ। ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਡਾਕੂਮੈਂਟ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਆ ਆਪਣੇ ਆਨਲਾਈਨ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਡਾਕੂਮੈਂਟ ਮੋਬਾਈਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੇਵ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਲਾਈਕ ਤੁਹਾਡਾ ਲਾਇਸੈਂਸ ਹੈ, ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਡੀ ਦਾ ਰਜਿਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਨੰਬਰ ਹੈ, ਤੁਹਾਡਾ ਆਰ ਸੀ ਨੰਬਰ ਕਹਿ ਲਓ ਜਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਪੈਨ ਕਾਰਡ ਨੰਬਰ, ਕੋਈ ਵੀ ਡਿਟੇਲਸ ਹੈਗੀ ਆ ਆਨਲਾਈਨ ਤੁਸੀਂ ਡਿਜੀਲੋਕਰ ਵਿੱਚ ਸੇਵ ਕਰਦੇ ਹੋ। ਮੰਨ ਲਓ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਪੈਨ ਕਾਰਡ ਲਾਇਸੈਂਸ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਘਰੇ ਭੁੱਲ ਗਏ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਰੋਕ ਲਿਆ, ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਡਿਜੀਲੋਕਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣਾ ਲਾਇਸੈਂਸ ਦਿਖਾ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਈਜ਼ੀ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਵੀ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਅਪਰੂਵ ਕਰਦੀ ਹੈ। ਉਹ ਵਾਲੇ ਡਾਕੂਮੈਂਟ ਚੱਕਣੇ ਆ ਤਾਂ ਡਿਜੀਲੋਕਰ ਤੋਂ ਚੱਕ ਲਾਂਗੇ ਆਪਾਂ, ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਕਰਨੇ ਹੋ ਅਪਲੋਡ ਕਰਨਾ ਹੈ ਤਾਂ ਅਪਲੋਡ ਤੋਂ ਕਰਾਂਗੇ ਡਾਇਰੈਕਟ, ਆਪਣੇ ਡਾਕੂਮੈਂਟ ਦੀ ਫੋਟੋ ਖਿੱਚਣੀ ਹੈ, ਫੋਟੋ ਖਿੱਚ ਕੇ ਡਾਇਰੈਕਟ ਆਪਾਂ ਸਿਲੈਕਟ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਕੋਈ ਵੀ ਲਗਾ ਲਓ, ਠੀਕ ਹੈ, ਮੈਂ ਫਿਲਹਾਲ ਡਮੀ ਲਗਾ ਰਿਹਾ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਤੁਸੀਂ ਨੈਕਸਟ ਕਰਨਾ, ਅਟੈਚ ਆ ਗਿਆ, ਅਟੈਚ ਡਾਕੂਮੈਂਟ, ਨੈਕਸਟ ਕਰਨਾ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਪਲੋਡ ਪਿਕਚਰ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਪਿਕਚਰ ਅਪਲੋਡ ਕਰਨੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੇ ਉੱਪਰ ਲਗਾਉਣੀ ਹੈ ਵੋਟਰ ਕਾਰਡ ਦੇ ਉੱਪਰ, ਉਹ ਵਾਲੀ ਪਿਕਚਰ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਲਾਈਕ ਮੈਂ ਇੱਥੋਂ ਦੀ ਕੋਈ ਵੀ ਇੱਕ ਪਿਕਚਰ ਲਗਾ ਦਿੰਦਾ ਮੈਂ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਨੈਕਸਟ ਆ ਗਿਆ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਮੇਲ ਫੀਮੇਲ ਸਿਲੈਕਟ ਕਰਨਾ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਹਾਡਾ ਨਾਮ, ਨਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ ਇੱਥੇ ਦੋ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਆਪਸ਼ਨ ਆ ਰਹੇ ਹੈ, ਤੁਹਾਡੀ ਰੀਜਨਲ ਲੈਂਗੁਏਜ ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਪੰਜਾਬੀ ਹੈ
वो नीचे नाल मेंशन होगी। लाइक मैं इतने लिख देना संदीप कौर, ठीक है। जो मैं संदीप कौर लिखा है तो उन्हें अपने आप ही इतने नाम चेंज करता। हम सब तो वही प्रॉब्लम इतने आती है, आप चीज देखी है कि जो भी आप ऑफलाइन पेपर अपलाई करते हैं, मान लो आपू कहता जी मैं अपलाई किया, सारे दे नाम के जो है आप लिखते हैं इंग्लिश में जो सही, बट पंजाबी तो नाम का फर्क करता, इतने भी एक प्रॉब्लम आई है। ये चीज जी है आती है और बाद चीज कहने जी सा नाम सही या सा एड्रैस सही है, इतने इन सही करना है। इतने अगर थोड़ा संदीप लिखा है तो जो वर्डिंग है वो थोड़ी पंजाबी लैंग्वेज थोड़े कंप्यूटर मोबाइल के सारे को पंजाबी टाइपिंग होंगी है, आप उतों की कर सकते हैं। मान लो पंजाबी टाइपिंग करते हो तो इतने जो है अपना संदीप ये चीज़ जी है सैट कर सकते हो। मान लो नाम सही हो गया, उस तो बाद आ गया सरनेम। सरनेम की है थोड़ा सरनेम लाइक सिंह कौर चौहान, ठीक है राजपूत आप लगाने ना, ये चीज़ें जी नीचे मैंशन हो गई अगर हैगा ता, अगर नहीं है तो छोड़ो। उस तो बाद आ गया सरनेम रीजन दसेगा तो रीजनल अगर तुम लिखते हो तो नाल दसेगा नीचे सिंह कौर वगैरह। उस तो बाद मोबाइल नंबर अपने आप आ जाएगा जी आई डी अटैच किया। ईमेल एड्रैस, ईमेल एड्रैस तो मैं हमेशा कहना कि ईमेल एड्रैस आज की डेट में जरूरी है। ईमेल एड्रैस अज के बीच उस जरूरी है जैसा कि आप वट्सअप कह दें, हर डॉक्यूमेंट में तुम्हें इस चीज़ का बेनीफिट होता है कि अगर तुम ईमेल एड्रैस लगा रहे हो तो कोई भी प्रॉब्लम आती है तो अपने डायरैक्टली मेल करके दस देंगे। कोई प्रॉब्लम आ रही है, कोई चीज़ थोड़ी अपलाई हो गई है या थोड़े को उन्होंने भेज दी है, वो चीज़ इतने तुम्हें पता लग जाती है, डायरैक्टली पता लग जाती है। उस तो बाद डिसेबिलिटीज अगर कोई हैगी है, मतलब किसी भी हाथ पैर की प्रॉब्लम है, कोई अपंग है या कुछ भी समथिंग है हो जाए तो वो तुम इतने मैंशन कर दोगे, अदरवाइज इनू अदर कर दो, ठीक है। उस तो बाद जो है इतने आ गया नेम ऑफ रिलेटिव। नेम ऑफ रिलेटिव जरूरी होंगे, मान लो थोड़ी फैमिली के किसी का भी वोटर कार्ड बनया हो तो वह नाम पाना पड़ेगा जो उस वोटर कार्ड के उपर लिखा हो वाला नाम पाओगे, जिदा है चाहे गलत है चाहे सही है वही पढ़ा है। उस तो बाद नेम लिखो तो बाद मान लो मैं इतने लिख रहा पूजा लिख देना मैं, ठीक है। और जोड़ा है एपिक नंबर, ईपिक नंबर जो वोटर कार्ड का नंबर होंगे उन्होंने बोलते हैं असं जे वाई के समथिंग कुछ भी पा देना मैं, ठीक है। उस तो बाद रीजनल टाइप वो थोड़े रिलेशन के फादर है या मदर है, ठीक है, वो चीज़ मैंशन कर देनी है। उस तो बाद नैक्सट कर देना है, इस जगह पर नाम नहीं पाया देखो उन्हें अपने आप पंजाबी ट्रांसलेट कर देनी सारी, नैक्सट करता। उस तो बाद हाउस एड्रैस, हाउस एड्रैस जो है जरूरी हो जाएगा जिस जगह से स्टार लगा वो चीज़ें जी है कंपलसरी है तो फिल करना पड़ेगा। अगर थोड़ा हाउस एड्रैस हैगा या ठीक है, अगर नहीं है तो अपने को कुछ भी पा दो। स्ट्रीट नंबर जो गली नंबर वगैरह हैगी है वो चीज़ पा देनी है। लोकैलिटी जी है भूतगढ़ ये वाली पा दो। उस तो बाद अपने आप आएगा पिंड आएगा वो डिटेल पा देनी है। उस तो बाद पोस्ट ऑफिस जो मैंशन होंगे इतने भूतगढ़ मैंशन होंगे तो भूतगढ़ पावे। उस तो बाद नैक्सट आ गया पिन कोड, पिन कोड इतने का है 01141007, ठीक है ना, सारे पता इस चीज़ का। उस तो बाद वो पूछता है कि तो सिटी है टाउन है या विलेज है, अपना विलेज पै रहा है तो विलेज लिख रहे हैं। उस तो बाद स्टेट की है पंजाब, डिस्ट्रिक्ट की है लुधियाना, तो आप डिस्ट्रिक्ट जी है सिलेक्ट कर देनी है। उस तो बाद नैक्सट आ गया एड्रैस प्रूफ, डॉक्यूमेंट अपलोड करनी जब सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आती है। इतने एड्रैस प्रूफ उन्हें पूछा इंडियन पासपोर्ट हैगा तुहाडे कोल, तुहाडे कोल बैंक की कॉपी हैगी है, किसान भारती वगैरह जो जे होंगे है। उस तो बाद तुहाडा वाटर बिल पानी का बिल हैगा एक साल के अंदर अंदर हो, उस तो बाद तुहाडा बिजली का बिल हो एक साल के अंदर अंदर वो चीज़ चल जाएगी। उस तो बाद तुहाडा जिहड़ा हैगा पर एक साल के बीच में जो खाता बैंक का वो चल जाएगा। उस तो बाद तुहाडा रेंट की लीज वगैरह जी है डॉक्यूमेंट बनता है वो चीज़ हैगी है, या कोई सेल ऑफ कोई समान सेल किया डॉक्यूमेंट है, राशन कार्ड हो गया
इनकम टैक्स का है गया या कोई पोस्टल एड्रैस वगैरह, वो डॉक्यूमेंट कोई भी लगा सकते, राशन कार्ड लगा लो, नीले कार्ड तकरीबन सारे से बने हुए, ठीक है, वो वाली कॉपी लगा सकते हैं। तो वह अपलोड करने तो बाद जो है इतों की अपलोड कर देना है, तो डॉक्यूमेंट अपलोड करके तो नैक्सट आप जावे इस जगह पर, ये रह गया तो असैम्बली रह गई, असैम्बली याद रखो तो जो साढ़े वाले एरिया पैदा वाला ये वाला, ठीक है ना, इन्हें सारे पता ही है। उस तो बाद आ गया तो सिलेक्ट डेट रहती है, तो डेट सी तो कितना दस मैं, हाँ जी 2003 ठीक है। आ लास्ट आ गया, लास्ट ऑप्शन दे आपा, वो कहता नेम ऑफ एप्लीकेशन, जेड़ा पर्सन एप्लीकेट कर रहा है, ठीक है, एप्लीकेशन पा रहा है, ओदा नाम ओदा एंटर प्लेस, मान लो मैं इत्थे नाम पा रहा हां सतेंद्र कुमार पाता मैं और लुधियाना डिटेल्स डन हो गया। इस चीज़ को वेरीफाई कर लिया और वह डॉक्यूमेंट है सारा पूरा, ठीक है, इन चैक कर लेना, चैक करने तो बाद कन्फर्म कर देना, ठीक है, कन्फर्म हो गया एक मीनस की रही एप्लीकेशन लग गई। उस तो बाद पूछेगा कि तुसी जेड़ा हैगा अपना ये वोटर कार्ड किदा लेना है, किस थ्रू लोगे, एक दा होंदा है कि BLO, BLO बोलते हैं असं जो वोटा पैदा है तो थोड़े जो बूथ लगते हैं उत्थे एक अफसर आता होंगे, BLO ऑफिसर आता होंगे, वो थोड़े जे है अपने ना जो वोट पाने तो पहले उन्होंने सारे के वोटर कार्ड जो नवे बने होंगे पे होंगे, मान लो जो सरपंच को आ जाते हैं, ठीक है, जब BLO बैठता होता वोटा बनाने वास्ते वो ज्यादा होंगे डाकखाने आ जाता है, डाकखाने के बच्चों पूछूगा डाकखाने थ्रू लेना BLO थ्रू लेना या तुम जो है आप जाके ऑफिस तो लेना, वो तीनों च एक ऑप्शन सिलेक्ट कर लो डन हो जाएगा, बस इन्ना काम है, ठीक है ना, ये सारा ट्राई कर लियो, अगर कोई चीज ना समझ आऊगी तो मैं दोबारा पूछ लियो, ठीक है, मैं दोबारा दस दूंगा, हाँ इन ट्राई जरूर करके देखियो, अगर थोड़े किसी भी रिलेशन के अपना या किसी रिश्तेदार का रहता है तो ये चीज़ सीख्या करो, कोई भी नवी चीज़ आती है ना तो उन्होंने सीखो, क्योंकि कंप्यूटर चलाने का मतलब यह नहीं है कि आप सीख लेते घर बैठ गए, ठीक है ना, इन अपनी जिंदगी चीज अपलाई करो, कोई चीज़ नवी सीखी है ना तो इन अपलाई कर लो, चाहे तुम अपना ही बना लिया, अपना भी नहीं बनाना ट्राई करके देख लो, सिर्फ सिंगल ट्राई करके देख लो, कोई यार पता तो लग गया ना बनना कहता है कल कद लोड पे आप बना लागे, ठीक है ना, आप जितने धक्के खाने इतने दुकानों से पहले जाके दुकानों से पैसे देके आओगे, जाके किसी के मूहे तरले करोगे जी मेरा बना दो मेरा बना दो, ये चंगा तो आप सीख लो, हाँ जो अभी टेक्नोलॉजी जोड़ दिता रॉयल ने तुम टेक्नोलॉजी जोड़िया, ठीक है ना, तो टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करना भी सीखो, जो इस्तेमाल करोगे तो जिंदगी सौखी रहेगी, ठीक है ना, हाँ ध्यान रखिए।